हेलो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपके फ़ोन पर आवाज़ नहीं आती है, यहाँ पर आप लोगों के फ़ोन में जब आप लोग कोई वीडियो चलाते हैं तो आवाज़ नहीं आती है, तो इस प्रॉब्लम को आप लोग कैसे ठीक करेंगे, तो इसके बारे में दोस्तों मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैं आपको बताता हूँ कि आप लोग यहाँ पर इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक करेंगे। तो यहाँ पर आपको इस प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए आपको सबसे पहले क्या करना होगा। सबसे पहले तो दोस्तों यहाँ पर जब भी अगर आप कोई वीडियो देख रहे हैं और उस वीडियो में आवाज़ नहीं आ रही है, तो आप लोग सबसे पहले अपने फ़ोन में साइलेंट सेटिंग को चेक करिए। कभी-कभी क्या होता है कि आप लोग अपने फ़ोन में साइलेंट कर देते हैं, तो फिर आप लोग कोई वीडियो को प्ले करते हैं, तो फिर उस टाइम पर आपको प्रॉब्लम आती है। तो सबसे पहले साइलेंट को चेक करिए। उसके बाद यहाँ पर आपको क्या करना है, आप लोगों को यहाँ पे अगर आपने साइलेंट नहीं रखा है और आपका वॉल्यूम भी अप है, पूरा ज़्यादा है, फिर भी आपको ये प्रॉब्लम आ रहा है, तो फिर उस कंडीशन में आपको यहाँ पर अपने फ़ोन को एक बार रिस्टार्ट करना है, या तो फिर अपने फ़ोन को एक बार स्विच ऑफ करके दोबारा से फिर से ऑन करिए। तो ऐसा करने से प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है, ठीक है? और अगर आपको फिर भी प्रॉब्लम आ रही है और फिर भी आप लोगों के फ़ोन में वीडियो में आवाज़ नहीं आती है, तो दोस्तों हो सकता है कि जो वीडियो आप प्ले कर रहे हैं, तो उस वीडियो में आवाज़ ही नहीं है, तो ऐसा भी हो सकता है। तो फिर उसके लिए आपको क्या करना है, आप लोग कोई दूसरा वीडियो को प्ले करके देखिए, ठीक है? तो दूसरा वीडियो को प्ले करके देखिए, तो प्ले अगर हो जाता है यहाँ पर और उसमें आवाज़ आता है, तो इसका मतलब ये होता है कि आप जो वीडियो पहले प्ले कर रहे थे उसमें आवाज़ नहीं थी, ठीक है? अब यहाँ पर कंडीशन ये होता है कि यहाँ पर आपके फ़ोन में बाकी वीडियोज़ में तो आवाज़ आ रही है, बट एक 1-2 वीडियो ऐसी होती है जिसमें आवाज़ नहीं आती है। तो उस कंडीशन में आपको क्या करना है, आपको दोस्तों सबसे पहले कोई एप्लीकेशन डाउनलोड करना है, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं इनशॉट एप्लीकेशन। तो ये एप्लीकेशन आपको डाउनलोड करनी है और उसको आप लोगों को यहाँ पर ओपन करना है। ओपन करने के बाद आप लोग यहाँ पर वीडियोज़ पे जाइए और यहाँ पर आपको न्यू पे क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपके सामने जिस वीडियो में आवाज़ नहीं आ रही है, उस वीडियो को आप लोग सेलेक्ट करिए, मतलब कि चेक करना है सबसे पहले और उसको सेलेक्ट करना है और इस तरीके से आपको करना है। उसके बाद आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर एक ऑप्शन नज़र आएगा वॉल्यूम का, तो वॉल्यूम को यहाँ पर क्लिक करिए और 100% में है उसको आप लोगों को यहाँ पर 200% करना है और ओके करना है, ठीक है? तो इस तरीके से आप लोग करिए, तो उस वीडियो का जो वॉल्यूम है वो बढ़ जाएगा, ठीक है? तो बढ़ेगा तो आपको शायद सुनाई दे सकता है। तो इस तरीके से आप लोग यहाँ पर इसको सेटिंग करके इसको सेव करिए। जैसे ही सेव करेंगे तो वीडियो आपके फ़ोन में सेव हो जाएगा, ठीक है? यहाँ पर सेव पे क्लिक करेंगे, सेव हो जाएगा, तो फिर आप लोग उस वीडियो को प्ले कर सकते हैं। तो अगर दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए।